Hello viewers, in previous class we saw the concept of series and data frame, data structure of Python pandas library, and we also saw how we can easily create series and data frame by different methods. Now in today's class let's see how we can access an individual element from the data frame or an individual row or an individual column or the group of column or row. Group of rows, how we can access these things. Okay, so here you can see I have already created a data frame, and in this data frame you can see here there are 3 columns and 5 rows. And suppose we want to access this element, okay, suppose we want to access this element 1.0. so how we can do this? It is very simple. We have to just write df, which is the data frame that I have created, and in bracket firstly we give the column name. It is a column, okay, a column, and next we'll provide the index value of first row, and it is .0. Okay, so then it will print this value 1.0. you can see, yes, 1.0. okay, so in this way you can print any value from any row or column. This is a very simple method. Suppose we want to print this value, this b, okay, this b value in column c. I want to print this b value. So how we can do this? We have to write here the column name C. The column name will be C because here the column is C, and since this B is located at index number 2, okay, or index number 1, because index is starting from 0, so it means that it is index number 2. So index number 1, okay, so here what we will give? Index number 1. And let's see. Okay, here you can see B is displaying here. Okay, so this is a very simple method. And besides this, you can also use this method. Suppose we want to print this 1.0. What we will write? Df dot. Firstly, we give the column name. This is the column name, and in square bracket we provide the index number, and it is 0. So let's see this 1.0. So both the methods are same. By using this method you can also print 1.0. okay, so here I have printed an individual element from the data frame. But suppose if you want to print a single row or a column, then how we can do this? We have to write location. Okay, so how we can use it? Firstly, we have to write df dot location. Suppose we want to print this row. Okay, we want to print this row. So firstly we write location, and in square bracket firstly we write the index number of the row. What is the index number of the row? It is 0. Okay, it is 0. Then comma, and we want to print all the column values for this index 0 or the row 0. Okay, so iske liye humko kya likhna hoga? 0, it means that it is the index number of row, and then we write column. It means that we want to print all the values, all the columns values for this row index 0. Okay, so let's see. Okay, here you can see ABC, the column name, and these are the values 16A. So in this way, by using location LOC method, you can
print a single row. Okay, and suppose we want to print these two rows we want to print, then what we will do? Then we write, starting from 0 to 1 index, which means that we want to print both rows, 0, colon 1 and colon, और फिर ये वाला जो है इसको हम ब्लैंक छोड़ देंगे. इसका मतलब ये हुआ कि दो रोज की सारी वैल्यू, ए वाली, बी वाली और सी वाली, ठीक है. अब चलो इसको प्रिंट करके देखते हैं. तो ये देखो यहाँ पे आपको काम करते हैं, ऊपर मैं यहाँ पे डेटा फ्रेम को भी प्रिंट करा ही लेता हूं. प्रिंट पीडीएफ, ठीक है, और यहाँ पे मैं एक स्पेस दे देता हूं. ओके, अब यहाँ पे देखो ये हमारा डेटा फ्रेम है, दिस इज आवर डेटा फ्रेम. और अभी हमने क्या किया, लोकेशन को यूज करके, और हमने इस डेटा फ्रेम के ये दोनों जो रोज हैं, रो 0 और रो 1, यानी दो रो, ऊपर के दो रो को हमने प्रिंट किया है. तो हमने यहाँ पे क्या लिखा है, df dot location 0 colon 1 और फिर कॉमा, और इसके बाद इसको हमने ब्लैंक छोड़ दिया है, ठीक है. तो इसका मतलब ये हुआ, ये क्या प्रिंट करेगा, 0 और 1 वाले इंडेक्स वाला जो रो है उसके सभी कॉलम्स की वैल्यू. तो यहाँ पे देखो 1.06a 2.06b, ठीक है. इसी तरीके से अभी जैसे मान लो हमको 4 नंबर वाला रो को प्रिंट करना है, सिर्फ ये वाला जो रो है, 4 नंबर वाला जो रो है, मतलब 5 फिफ्थ वाला जो रो है उसको हमको प्रिंट करना है. तो उसके लिए फिर हमको क्या करना होगा, अब यहाँ पे देखो, चलो इसको मैं यहाँ पे करता हूं 4 से लेकर के और 4 तक का रो, यानी फोर्थ रो और उसके सभी कॉलम्स की वैल्यू, ठीक है. चलो इसको करो, ये देखिए यहाँ पे, तो ये 4 वाला कॉलम, सॉरी 4 वाला रो और ये एबीसी सभी कॉलम्स की वैल्यू NaN 0, NaN 0 और NaN, ठीक है. तो कहने का मतलब ये है कि आप लोकेशन को यूज करके आप डिजायर्ड जो रो है या फिर जो कॉलम की वैल्यू है या कोई सिंगल इंडिविजुअल एलिमेंट है उसको आप इसके जरिए आप प्रिंट करा सकते हो. तो इंडिविजुअल एलिमेंट को तो हम इसके पहले वाला जो मेथड बताया था वो आप यूज करके वो प्रिंट करा सकते हो. लेकिन अगर आपको किसी सिंगल रो को या सिंगल कॉलम को या ग्रुप ऑफ रो या ग्रुप ऑफ कॉलम को अगर आपको प्रिंट करना है तो उसके लिए लोकेशन हम यूज करते हैं, ठीक है. अब जैसे चलो इसमें कुछ और काम किया जाए. अब जैसे देखो हमको बी वाले कॉलम की सारी वैल्यू को प्रिंट करनी है, बी वाले कॉलम की हमको सारी वैल्यू को प्रिंट करनी है. तो अब देखो लोकेशन में हमको मॉडिफिकेशन करना पड़ेगा. तो एक चीज यहाँ पे ये आप ध्यान दीजिएगा कि ये जो कॉमा हमने बीच में लगाया है तो कॉमा के लेफ्ट का जो पोर्शन होता है वो रो के लिए हम यूज करते हैं और कॉमा के जो राइट वाला जो पोजीशन होता है वो हम कॉलम के लिए यूज करते हैं, ठीक है. अभी जैसे अभी मैंने क्या बोला कि हमको बी की सारी वैल्यू को प्रिंट करनी है, यानी 66790 ये वाली हमको वैल्यू प्रिंट करनी है, ये 66790. तो इसके लिए हमको क्या करना पड़ेगा, हमको यहाँ पे पहले तो रो वाला जो हिस्सा है इसको हमको ब्लैंक छोड़ना पड़ेगा क्योंकि हमको सभी रोज को प्रिंट करनी है. इस पर्टिकुलर कॉलम की बी वाला जो हमारा जो कॉलम है इसकी सभी वैल्यूज को प्रिंट करनी है, तो हम रो को खाली छोड़ देंगे, मतलब ब्लैंक छोड़ेंगे, तो इसका मतलब सभी रो, ठीक है. और यहाँ पे हम क्या मेंशन करेंगे, यहाँ पे हम मेंशन करेंगे, अब ये देखो अब इसका कौन सा जो इंडेक्स होगा, कॉलम का इंडेक्स क्या होगा. अब जैसे देखो यहाँ पे रो का इंडेक्स कैसे शुरू हो रहा है, 0 1 2 3 4. तो इसी तरीके से अगर आप लेफ्ट टू राइट जाएंगे कॉलम वाइज तो इसका इंडेक्स क्या होगा, इस वाले कॉलम का इंडेक्स होगा 0, इस वाले कॉलम का इंडेक्स होगा 1 और इस वाले कॉलम का इंडेक्स होगा 2, 0 1 2. तो यहाँ पे बी वाला जो कॉलम है उसका इंडेक्स नंबर क्या हो गया, 1 हो गया. तो हमको 1 वाला इंडेक्स यानी बी वाला जो कॉलम है उसको हमको प्रिंट करानी है. तो हम यहाँ पे क्या लिखेंगे, ओके, ठीक है. तो इस तरीके से आप जस्ट कॉलम का नाम जो दे करके आप जो है वो इसको आप प्रिंट कर सकते हैं.
ठीक है। तो यहाँ पे अभी जैसे देखो यहाँ पे आउटपुट में क्या दिखाई दे रहा है, ये हमने यहाँ पे जो ये पहला वाला जो पोर्शन हो गया वो तो रो के लिए है, और ये जो दूसरा वाला है वो हम कॉलम के लिए यूज कर रहे हैं। तो कॉलम को आपको यहाँ पे मेंशन करना होगा एक्चुअली, ठीक है। तो यहाँ पे हमने चूंकि बी वाले कॉलम को हमको प्रिंट कराना है, तो हम यहाँ पे क्या कॉलम वाले हिस्से में क्या मेंशन करेंगे, बी, ठीक है। तो इस तरीके से आप जो है इसको प्रिंट कर सकते हो। यहाँ पे देखो आप बी की वैल्यू इसने प्रिंट कर रहा है 66790। अगर आपको सी वाले कॉलम की वैल्यू को प्रिंट करनी है तो आपका रो का हिस्सा तो सेम होगा, क्योंकि हमको सी वाले कॉलम में सभी रोज की वैल्यू को प्रिंट करनी है। तो यहाँ पे कॉलम और इसको कॉलम देकर के ब्लैंक छोड़ देंगे, फिर कॉमा, और यहाँ पे किस कॉलम को लिखेंगे, सी को। तो ये सी की सभी वैल्यूज को प्रिंट कर देगा। यहाँ पे देखो ये सी की वैल्यू सभी वैल्यूज को प्रिंट किया। ये सी वाली वैल्यू है ए बी सी एन ए एन एन ए एन ए बी सी एन ए एन एन ए एन। तो इस तरीके से कहने का मतलब ये है कि इस तरीके से हम जो है वो लोकेशन को यूज करके और हम जो है वो अपने डेटा फ्रेम की जो इंडिविजुअल वैल्यू है या जो कॉलम है या फिर रो है उसको हम प्रिंट करा सकते हैं, ठीक है। अब जैसे देखो अभी हमने क्या किया, अभी हमने सी वाली वैल्यू को प्रिंट किया और बी वाले कॉलम की वैल्यू को प्रिंट किया। अभी जैसे मान लो कि हमको बी वाले कॉलम और सी वाले कॉलम दोनों को हमको प्रिंट करना है, यानी कि हमको इतना पोर्शन प्रिंट करना है, 6A, 6B, 7C, 9NAN और 0NAN। तो उसके लिए हम क्या क्या करेंगे फिर, अब देखो हमको रेंज यहाँ पे थोड़ा सा मॉडिफाई करना पड़ेगा, बी वाले कॉलम से लेकर के किस वाले कॉलम तक, सी वाले कॉलम तक। तो यहाँ पे हम लिखेंगे ऐसे, ठीक है, बी से लेकर के और सी। चलो इसको देखो, ये देखो, तो इसने क्या किया कि रेंज जो है वो बी और सी, यानी यहां से ये वाला कॉलम और ये वाला, दोनों ये दोनों कॉलम को इसने ले लिया। और यहाँ पे देखो ये आउटपुट में आपको दिखाई दे रहा है, ये तो आपका इंडेक्स नंबर हो गया रोज का, और ये इसकी वैल्यूज हो गई 6A, 6B, 7C, 9NAN और 0NAN, ठीक है। तो इस तरीके से आप लोकेशन को दे करके और आप जो है वो डेटा फ्रेम की वैल्यूज को, इंडिविजुअल वैल्यूज को या फिर रो और कॉलम की वैल्यूज को आप जो है वो प्रिंट करा सकते हो। ओके, थैंक यू।